أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائه وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا درود پڑھیے محمد وعلى آله خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد علیہ وسلم پروردگار تمام مرحومین و مومنین و مومنات کی مغفرت فرمائے انشاءاللہ مرحوم جناب انور پاشا صاحب جن کے ایصال ثواب کے لیے مجلس برپا ہے پروردگار انہیں ائمہ طہار کے ساتھ محشور فرمائے ان کے گناہ نے صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرمائے اور خداوند تبارک و تعالی ان کے اہل خانہ کو صحت و سلامتی عطا فرمائے خداوند تبارک و تعالی کا فرمانا ہے کہ اللہ کا فیصلہ ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَن لَا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّا اللہ کے علاوہ کسی کی بندگی نہ کرو خدا کے علاوہ کسی کی عبادت مت کرو اور والدین کے ساتھ احسان کرو احسان والدین قرآن مجید میں عبادت و بندگی خدا کے ساتھ ملا کر ذکر کیا گیا ہے کئی وجوہات کے لیے اہمیت بتلانے کے لیے کہ والدین کا مقام انسان کے لیے کیا ہے سب سے عظیم حق انسان کے اوپر خداوند تبارک و تعالیٰ کا حق ہے خدا کی ذات خالق ہے مالک ہے اور رب ہے اللہ کو ہمارے اوپر حق خالقیت بھی ہے ہم سب مخلوق خداوند تبارک و تعالیٰ ہیں وہ خدا کی ذات کو ہمارے اوپر حق مالکیت بھی ہے اور ہم سب کے سب عبد خداوند تبارک و تعالی ہیں اور اللہ کی ذات کو ہمارے اوپر حق ربوبیت حاصل ہے ہم سب پروردہ خداوند تبارک و تعالی ہیں مربوب خداوند تبارک و تعالی ہیں لیکن انسان خدا کے ان حقوق کی طرف متوجہ نہیں ہوتا غفلتوں کی وجہ سے جہالتوں کی وجہ سے نادانیوں کی وجہ سے خواہشات کی وجہ سے لاب کی وجہ سے لہو کی وجہ سے مصروفیتوں کی وجہ سے مشغولیتوں کی وجہ سے طغیان کی وجہ سے طاغوتیت کی وجہ سے نفس سرکش و امارہ کی وجہ سے بیرونی عوامل اور دباؤ کی وجہ سے گمراہیوں کی وجہ سے ضلالتوں کی وجہ سے گمراہ کرنے والے اسباب و عوامل کی وجہ سے ہزارہ آفتیں ہیں جنہوں نے انسان کو گھیرا ہوا ہے اندر سے اور باہر سے اور ان آفتوں کے نتیجے میں انسان فراموش کار بن جاتا ہے نسیان کا شکار ہوتا ہے اور سب سے بڑا نقصان و نسیان یہ ہے کہ اللہ کو بھول جاتا ہے انسان خدا فراموش بن جاتا ہے انسان قرآن پاک میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے توجہ دلائی ہے کہ اس خطرے میں تم سب کے سب موجود ہو اور وہ خدا فراموشی کا خطرہ ہے لہذا فرمایا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ ان لوگوں کی طرح مت بن جاؤ جو خدا کو بھول گئے ہیں خدا فراموشی انسان کی بدبختی کا سبب ہے اور آغاز ہے خدا فراموشی کا نتیجہ قرآن فرما رہا ہے کہ خود فراموشی ہے
وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, ایسا نہ ہو جائے کہیں کہ تم اللہ کو بھول جاؤ اور خدا کو بھولنے کے نتیجے میں تم اپنے آپ کو بھی بھول جاؤ, یعنی خدا فراموشی سے تم اپنے آپ کو بھی بھول جاؤ. روایات میں ہے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ انسان جب بھی کوئی معصیت و گناہ انجام دیتا ہے یہ ممکن نہیں مگر اس لمحے اور اس لحظے جب انسان خدا کو بھول جاتا ہے. اگر خدا کو نہ بھولے, یاد خدا میں رہے, گناہ نہیں کرے گا انسان. ہر معصیت خدا فراموشی کا نتیجہ ہے. کم از کم اس لحظے انسان خدا کو بھول جاتا ہے اور خدا کے حق کو بھول جاتا ہے. عزیزان, اگر ایک حق خدا تبارک و تعالیٰ کا ہمیں یاد ہو کہ وہ ہمارا خالق ہے, یا ایک حق ہمیں یاد ہو کہ وہ ذات ہماری مالک ہے, خدا مالک ہے ہمارا, اس سے انسان کے اس یاد سے اور اس علم سے اور اس آگاہی سے اور اس توجہ سے انسان کے اندر ایک انقلاب برپا ہوتا ہے کہ خدا کی ذات مالک ہے اور ہم عبد ہیں خدا کے, مالک خدا کی ذات ہے. ہمارا رابطہ خدا کے ساتھ مالک اور عبد کا رابطہ نہیں ہے. اللہ سے رابطہ ہے ہمارا لیکن خالق اور مخلوق والا رابطہ نہیں ہے. اس ذات کی طرف سے خالقیت کا رابطہ ہے ہمارے ساتھ, ہم مخلوق بن کر خدا سے مربوط نہیں ہوتے. جب خدا کی ذات ہماری مالک ہے تو ہم عبد بن کر خدا کے ساتھ مربوط نہیں ہوتے. ہمارا رابطہ عبیدانہ رابطہ نہیں ہے, عبودیت کا رابطہ نہیں ہے, بندگی کا رابطہ نہیں ہے, سرکشی کا رابطہ ہے, فراموشی کا رابطہ ہے, غفلت کا رابطہ ہے. اور اسی طرح وہ رب ہے خالق جو ہستی دے, مالک جو اس ساری ہستی کا صاحب ہے, صاحب اختیار ہے, اس ساری ہستی اس کی ہے, اور رب جس نے اس ہستی کو پروان چڑھانا ہے, اس ہستی کو کمال تک پہنچانا ہے. اللہ کی خالقیت سے ہمیں وجود ملا ہے, اللہ کی مالکیت سے ہمارا وجود باقی ہے, اور اللہ تعالیٰ کی ربوبیت سے ہماری ہستی اور وجود میں تکامل آ رہا ہے, کمال آ رہا ہے, آپ بڑھ رہے ہیں. یاد کریں اپنے زمانے کو جب آپ چھوٹے سے تھے, پہلے دن کے تھے, روز اول آپ کے گھروں میں ولادتیں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ نعمت اولاد عطا کرتا ہے. جو نہیں ہے نعمت اولاد, نہیں خدا انہیں اولاد نیک و صالح عطا فرمائے, انشاءاللہ صحیح و سالم اولاد خدا ون تعالیٰ عطا فرمائے. اور جو صاحب اولاد ہیں پروردگار ان کی اولاد کو ارشار و بلیہ سے محفوظ فرمائے انشاءاللہ. یہ نعمت اولاد جو ہماری آغوش میں آتی ہے, کتنی خوش ہوتے ہیں ہم. آپ پہلے دن بچہ ہوتا ہے, سارے خاندان کے اندر خوشی و خوشحالی, و ماں جو ایک عذاب سے گزرتی ہے بچے کی ولادت کے دوران, لیکن بچے کی نعمت کی وجہ سے وہ بھی اپنی سختی و کر اور ناگواری و تلخی ساری بھول جاتی ہے کہ یہ نعمت اولاد خدا نے دی ہے. اب آپ اس نعمت اولاد کو دیکھیں, اس آئینے میں اپنے آپ کو دیکھیں کہ ایک دن آپ اتنے ہی تھے, اتنا ہی وجود تھا آپ کا جیسا آپ کے اولاد کا ہے. پہلے دن کے آپ بھی ایک دن کے تھے, اور اس دن سے آج کے اپنے دن کو موازنہ کریں, آج کیا فرق پڑ گیا آپ کے اندر. اس دن آپ میں عقل نہیں تھی, شعور نہیں تھا, ارادہ نہیں تھا, طاقت نہیں تھی, توانائی نہیں تھی, فہم نہیں تھی, شخصیت نہیں تھی, احساس نہیں تھا, محبت نہیں تھی, نفرت نہیں تھی, رجحانات نہیں تھے, دانائی نہیں تھی, خواہشات نہیں تھی, کچھ بھی نہیں تھا. وَالَّذِي أَخْرَجَكُم مِّن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُم لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا, بالکل خالی صفحے کے طور پر پیدا ہوئے. جس دن خدا نے تمہیں اپنی ماں کی رحم سے پیدا کیا اس دن کچھ بھی نہیں جانتے تھے, اور آج ہر چیز جانتے ہو آپ. یہ اتنا فاصلہ بیچ میں جو آپ نے طے کیا, کچھ بھی نہیں جانتے تھے اور آج سب کچھ جانتے ہیں. اس دن کسی چیز کے مالک نہیں تھے, آج بہت کچھ آپ کے پاس, اللہ تعالیٰ کی فراوان نعمتیں موجود ہیں.
आपके अनफुस में, आपके घर में, आपके इर्द गिर्द, आपके माहौल में नेमतें हैं खुदावंद तबारक व तआला की। गौर करो ये सब कुछ कहाँ से आ गया है। ये सब रुबूबियत खुदा का नतीजा है, परवरदिगार की रुबूबियत का नतीजा है। अल्लाह खालिक था जिसने हस्ती दी, और अल्लाह रब है जिसने उस हस्ती को परवान चढ़ाकर यहाँ तक पहुँचा दिया है। यानी आपका ये मौजूदा वजूद, आपकी ये मौजूदा शख्सियत, आपके ये कमालात और आपकी नेमतें, ये सब अल्लाह की अल्लाह की रुबूबियत का नतीजा है, उसकी परवरदिगार होने का नतीजा है। लेकिन हम तवज्जो नहीं करते, भूल जाते हैं। अर्ज किया, जिसे नहीं भूलना चाहिए उसे ही भूल जाते हैं। इंसान अजीब है, बहुत अजीब है इंसान, उसी को भूल जाता है जिसे नहीं भूलना चाहिए, और जिसे भूलना बहुत दुश्वार है उसी खुदा को भूल जाता है। इसलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, किसने धोखा दिया तुझे, किसने वरगलाया, किसने इतना मशगूल कर लिया, अल्लाह से प्यारा तुझे कौन मिल गया कि तू उसमें मशगूल हो गया और करीम परवरदिगार को भूल गया तू। आया खुदा से भी ज्यादा कोई प्यारा तुझे मिल गया है, खुदा से भी ज्यादा महबूब तुझे कोई मिल गया है, खुदा से भी ज्यादा करीम तुझे कोई मिल गया है, खुदा से भी ज्यादा मेहरबान तुझे कोई मुयसर आ गया है, जिसने तुझसे खुदा बुलवा दिया है, जिसने तुझसे खुदा छुड़वा दिया है। भूल जाते हैं हम, उस भूलने के नतीजे में हम हक के खुदा अदा नहीं करते, अल्लाह का हक अदा नहीं करते, हम हक फरामोश बन जाते हैं, वह हक कुश बन जाते हैं। और उसी वक्त इंसान की हलाकत का आगाज होता है जब इंसान हक कुशी शुरू करता है, अल्लाह का हक सबसे पहले पायमाल करता है। खालकियत खुदा, मालकियत खुदा व रुबूबियत खुदा का हक इंसान फरामोश कर देता है। अल्लाह ताला ने ये याद दिलाने के लिए कि खुदा तुम्हारा रब है, परवरदिगार है, और तुम रुबूबियत इलाहिया का नतीजा हो, अल्लाह ने अपनी रुबूबियत का मजहर पैदा किया है। मजहर जहाँ पर कोई हकीकत जलवागर होती है, नुमाया होती है, जाहिर करती है अपने आप को। हकीकत के जाहिर होने की जगह को मजहर कहते हैं। हम नाम रखते हैं अपने औलाद का, अपना, भाइयों का, बहुत सारे लोग हैं जिनका नाम मजहर है। मजहर का माना जहूर की जगह, जहाँ कोई चीज़ जाहिर हो रही हो। जैसे इस कमरे के अंदर नूर है इस वक्त, ये नूर पर्दे पे पड़ रहा है, फर्श पे पड़ रहा है, छत पे पड़ रहा है, चेहरों पे पड़ रहा है, नूर जाहिर हो रहा है। और जिस जिस जगह पर नूर अपने आप को जाहिर कर रहा है, ये मजाहिर कहलाते हैं। नूर के जाहिर होने की जगह, नूर के मजहर हैं आप, आपके नूरानी चेहरे नूर का मजहर है। खुदावंद तबारक व तआला ने अपने सिफात व अपने अस्मा के मजाहिर बनाए हैं। चूँकि हकीकत खुदा दिखाई नहीं देती, अस्मा व सिफात परवरदिगार काबिल रोयत नहीं, देख नहीं सकता इंसान बसर से, आँख से, लेकिन अल्लाह ने एहतमाम किया है कि इंसान देखे। खुदा को नहीं देख सकता, लेकिन खुदा के जलवों को देख सकता है, तजल्लियों को देख सकता है। लिहाजा अल्लाह ताला ने अपनी हर सिफत, अपनी हर इस्म और अपने हर कमाल के लिए एक जलवागा बनाई है, मजला, मजहर। दूसरा लफ्ज मजहर के लिए हरज नहीं, सीखते भी रहे साथ साथ, हम दीनी इस्तलाहात से भी आहिस्ता आहिस्ता आशना होते रहे, हम अंग्रेजी के साथ साथ, अपनी मादरी जबान के साथ साथ, और इल्मी जबान के साथ साथ, साइंस और टेक्नोलॉजी के साथ साथ, और दीगर अरबी और गैर अरबी के साथ साथ। दीन भी क्या हर्ज है, चंद इस्तलाहें अजबर हो जाएं तो कोई नुकसान नहीं पहुंचता, सीखते रहिए साथ साथ ये इस्तलाहें भी। मजला कहते हैं जलवागा को, जहाँ पर जलवा हो, तजल्ली हो। तजल्ली का लफ्ज़ कुरान मजीद में है कि परवरदिगार ने तजल्ली की मूसा के लिए तूर पर, फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबल, कि खुदावंद ने तजल्ली की पहाड़ के ऊपर, यानी जलवा दिखाया अपना। जलवा अल्लाह के अस्मा, अल्लाह का कमाल, अल्लाह की सिफत, अल्लाह का फेल, अल्लाह का इरादा जहाँ पर जाहिर होता है,
ظہور کرنے کو جلوہ کہتے ہیں، جلوہگری، تجلی یعنی ظہور، اور مجلا جہاں پر ظہور ہو، تجلیگاہ، طور تجلیگاہ ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کے نور کے لیے. پروردگار نے اپنی حقیقت دکھانے کے لیے جلوے بنائے ہیں، وہ جلوگاہیں بنائی ہیں. موسیٰ جیسے نبی کو جلوہ دکھانے کے لیے طور پہ بھیجا، طور یا صحرا تھا یا پہاڑ تھا، اس پہاڑ کے اوپر خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنا جلوہ دکھایا، اور اس جلوے کے نتیجے میں موسیٰ علیہ السلام کو خدا کا قرب و معرفت نصیب ہوئی. لیکن یہ قانون مخصوص نہیں ہے موسیٰ کے ساتھ، ہر ایک کو خدا نے اپنی جلوہ دکھایا ہے، ہر ایک کو دکھایا ہے. لیکن جلوہ دیکھنے والے یا کمزور ہوتے ہیں یا پھر ضعیف ہوتے ہیں یا اندھے ہوتے ہیں. جیسے چمگادڑ کو خدا نے اپنا جلوہ دکھایا ہے، لیکن جلوہ خدا دیکھنے سے چمگادڑ عاجز ہے چونکہ اس کی آنکھیں نہیں ہیں، بصارت نہیں ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو کہا ہے کہ یہ لوگ نہیں کہا، انسان بھی نہیں کہا، کہا رینگنے والے. یہ رینگنے والے دابا، دابا کہتے ہیں جو رینگے، سانپ کی طرح یا چھپکلی کی طرح پیٹ زمین کے اوپر رکھ کر پورا جسم اور اپنے جسم کو کھینچے زمین کے اوپر، اس کو ایسے موجود کو کہتے ہیں دابا، اس کے چلنے کو کہتے ہیں داب، اور یہ دب یعنی چل رہا ہے، کھینچ رہا ہے اپنے آپ کو جیسے سانپ یا چھپکلی زمین پر لیٹ کر چلتے ہیں، اس کو رینگنے والے کو دابا کہتے ہیں. بعضوں کو قرآن نے کہا ہے کہ یہ دابا ہیں اور بدترین دابا ہیں، شر دواب، زمین پر بدترین. ہم تو سمجھے نا بدترین یہ برساتی کیڑے مکوڑے ہیں، لال بیگ ہے اور بچھو ہے اور یہ زہریلی چیزیں، ہماری نگاہوں میں یہ سب سے خراب چیزیں ہیں. قرآن کی نگاہوں میں نہ ان میں کوئی خرابی نہیں ہے، یہ بدترین رینگنے والے نہیں ہے، یہ حشرے کیڑے مکوڑے یہ نہیں ہے شر. قرآن کہتا ہے شر، شریر ترین مکوڑا، شریر ترین کیڑا، شر ترین، شریر ترین و شر ترین رینگنے والا کون سا ہے؟ سب سے شرور وہ ہے کہ جس کو خدا نے عقل دی ہے سوچتا نہیں ہے، جس کو آنکھیں دی ہیں دیکھتا نہیں ہے، جس کو کان دیے ہیں سنتا نہیں ہے. سمن بکمن امیون، ایسا اندھا، بہرا، گنگا، نافہم، آنکھیں ہیں، کان ہیں، سب کچھ ہے لیکن ان سے کچھ دیکھتا نہیں ہے. وہ کیا چیزیں نہیں دیکھتا؟ یعنی اللہ کے جلوے نہیں دیکھتا. سمن بکمن ہے، سمن بکمن ہے، نامحرم دیکھتا ہے، اللہ کا جلوہ نہیں دیکھتا. خواہشات کی تسکین کے منابع دیکھتا ہے، خدا کی تجلیاں نہیں دیکھتا، مظاہر نہیں دیکھتا. توجہ کریں، اس کو خدا نے ہمارے دائیں بائیں اپنے جلوے دکھائے ہیں، پہاڑ دکھائے ہیں، طور ہر ایک کے لیے خدا نے بنایا ہے اور ہر ایک کو دعوت دی ہے کہ او خدا کا جلوہ دیکھو. ہمارے گھروں کے اندر یہ جلوے خدا نے مقرر کیے ہیں. ان تجلیگاہوں میں سے وہ طور، وہ پہاڑ جن کے اوپر خدا جلوہ گر ہوتا ہے اور جن کو اللہ نے مجلا اور مظہر بنایا ہے، ان میں سے ایک جلوگاہ خدا انسان کے ماں اور باپ ہیں. ماں اور باپ انسان کے لیے خدا کی جلوگاہ ہیں. اللہ تجلی کرتا ہے ماں اور باپ کے اوپر اولاد کے لیے. توجہ کریں، ماں اور باپ کے اندر اوپر تجلی نہیں کرتا، ماں اور باپ کے لیے، ماں اور باپ کے لیے تجلی کرتا ہے، ان کے ماں باپ کے لیے یعنی دادا اور دادی یا نانا اور نانی، جو ہمارے دادا دادی ہیں، ہمارے نانا نانی ہیں، لیکن ہمارے والدین کے ماں باپ ہیں. ہر انسان کے لیے خدا جلوہ گر ہوتا ہے، کہاں پر؟ طور پہ. اور ہر انسان کا طور اس کی ماں اور اس کا باپ ہے، ہر ایک کے لیے، بوڑھے ہو یا جوان ہو. آپ دیکھو آپ کے ماں باپ خداوند تبارک و تعالیٰ کی تجلیوں کا مقام ہے، جیسے بھی ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کبھی نادان بھی ہوتے ہیں ماں باپ، جاہل بھی ہوتے ہیں، ان پڑھ بھی ہوتے ہیں، بے تربیت بھی ہوتے ہیں، بے ادب بھی ہوتے ہیں،
पहाड़ वो मुख्तलिफ होता है, संगलाख भी होते हैं, खारदार भी होते हैं। ज़रूरी तो नहीं कि पहाड़ हमेशा खूबसूरत और हरे हों और उनके ऊपर हमेशा सब्ज़ा और बागात ही हों, हर तरह का हो सकता है। इनके ऊपर खुदा की तजल्ली है तेरे लिए, जैसे भी तेरे माँ बाप हैं अल्लाह की तजल्लियाँ इन माँ बाप के ऊपर है तेरे लिए। तेरे लिए माँ बाप की वही हैसियत है जो मूसा के लिए तूर की हैसियत थी। मूसा को खुदा ने तूर पे बुलाया और क्या कहा, फखला नअलै या मूसा इन्नका बिलवादिल मुकद्दस तुवा। ऐ मूसा जूते उतार के आ, तू वादी मुकद्दस तुवा में। अजीज मन, जब माँ बाप के सामने जाओ जूते उतार के जाओ, क्यों? आपके लिए इनका मकाम वही वादी मुकद्दस तुवा का है। क्यों? इसलिए कि खुदा जलवागर है इनके वजूद के अंदर तेरे लिए, फकत पड़ोसी के लिए नहीं, किसी और के लिए नहीं, हर बच्चे के लिए, हर शख्स के लिए, हर औरत के लिए, हर मर्द के लिए, उसके माँ बाप के वजूद में अल्लाह की तजल्ली है जो सिर्फ बच्चे को नजर आती है, जो सिर्फ औलाद के लिए है, दूसरे को नजर नहीं आती, बहन भाई को नजर नहीं आती। मसलन आपकी औलाद है, आपके बहन भाई भी हैं, आपकी बहनों को वो तजल्ली नजर नहीं आएगी, आपकी औलाद को वो तजल्ली नजर आएगी, आपके दीगर रिश्तेदारों को नहीं नजर आएगी, आपके बच्चों को नजर आएगी वो तजल्ली। अगर ये बच्चे इंसान हुए, शर्र दवाब ना हुए, सुमन बुकमन ओमियन ना हुए, गुंगे बहरे अंधे और शरीर तरीन रिंगने वाले कीड़े मकोड़े अगर न बन गए, अगर इंसानियत इनके अंदर है, वह फितरत इनके अंदर जिंदा है, इन्हें खुदा का जलवा अपने माँ बाप के वजूद के अंदर नजर आएगा। कौन सा जलवा? खुदा कौन सी सिफत, कौन सी हैसियत, किस हैसियत से खुदा जलवागर होता है माँ बाप के अंदर औलाद के लिए? फिर मैं इसरार कर रहा हूं, जरा तवज्जो से सुनिएगा, कि माँ बाप के वजूद में औलाद के लिए खुदा जलवागर होता है। देखिए अल्लाह ताला का जब जलवा होता है, जिसके लिए होता है वही देख सकता है, दूसरा नहीं देख सकता। कुरानी मजीद में सूरह मरियम में है कि मरियम मुकद्दस जब अल्लाह के हुक्म से अपने घर वालों से दूर हुई, अपने रिश्तेदारों से, बनी इसराइल से, यहूद से, चूंकि वो नहीं थे मुनासिब, उनसे जब जुदा हुई मरियम मुकद्दस, और खुदा ने कहा कि दूर हो, जब तक इनसे दूर नहीं होगी जलवा खुदा तेरे वजूद में जाहिर नहीं होगा। जनाब मरियम के लिए जिब्रील या रूहुल कुदस मुतजल्ली हुए, जलवागर हुए। फतमस्सला लहा बशरन सविया, खुदावंद तबारक व तआला ने फरिश्ता भेजा रूहुल कुदस को, जो मरियम के लिए मुतजल्ली हुए, मरियम के लिए जाहिर हुए, मरियम के लिए मुतजस्सिम हुए, या मरियम के लिए मुतमस्सिल हुए। कुरान के अल्फाज हैं ये, मुतमस्सिल होना। अब फिर कहेंगे मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, कुरान है, अब क्या किया जाए इसका। तो यार जबान यार मन तुर्की व मन तुर्की नमी दाना, अगर ये कुरान इंग्लिश में होता, शेक्सपियर के किताब की तरह सबको अजबर होता, हम हजार करातों से पढ़ते इसको अगर इंग्लिश में नाजिल होता, लेकिन चूंकि अरबी में है जबान पर ही नहीं चढ़ता। फतमस्सला बशरन सविया, कि मरियम के लिए फरिश्ता मुतमस्सिल हुआ। जब मरियम के लिए मुतमस्सिल हुआ तो मरियम ही देख सकती थी, दूसरा देखने पर कादिर नहीं था। या जब फरिश्ते आए जनाब इब्राहिम के लिए मुतमस्सिल हुए, मेहमान बनकर, हजरत इब्राहिम के लिए मेहमान बनकर आए, हजरत इब्राहिम ने खाने का इंतजाम किया और उनके सामने खाना रखा, वो फरिश्ते सिर्फ इब्राहिम को नजर आ रहे थे, बाकी घर वालों को नजर नहीं आ रहे थे, चूंकि जनाब इब्राहिम के लिए जहूर किया था उन्होंने। ये इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि जलवा जब होता है अल्लाह का, तजल्ली जब होती है, तो जिसके लिए होती है, जिसकी खातिर होती है, उसी को नजर आती है, दूसरे को नजर नहीं आती। ऐनन ख्वाब की तरह, आप दो आदमी एक ही कमरे में सोए हुए हैं, या 100 आदमी एक कमरे में सोया हुआ है, एक आदमी ख्वाब देख रहा है इनमें से, दूसरा पास सोया हुआ है, उसी पलंग पे सोया हुआ है, उसे नहीं मालूम ये क्या ख्वाब देख रहा है। ख्वाब भी एक किस्म का जलवा है, तखय्युल में, आपके तखय्युल में जो जलवा है, अभी आपके जहनों में क्या गुजर रही है,
बाद ये सोच रहे होंगे पता नहीं कब जान छोड़ेंगे। हर एक के जहन में एक है ना तसव्वुर है, दूसरे को खबर है, आपको खबर है कि आपके पड़ोसी इस वक्त क्या सोच रहा है, किसी को मालूम नहीं है। जबकि आपके जहन में इस वक्त बहुत सारी चीजें तजल्ली कर रही हैं, आ रही हैं, पड़ोस वाला खबरदार नहीं है। जिसके जहन में ये चीजें आ रही हैं, ये फिक्र पड़ रही है, वही बाखबर है, दूसरा ना आगाह है। अल्लाह का जलवा जिसके लिए होता है उसी को पता चलता है। माँ बाप के वजूद में खुदा जलवागर है, अल्लाह की अल्लाह का नूर जलवागर है। जैसे भी माँ बाप हो, ये जहन में रहे ना कहें सिर्फ नमाजी माँ बाप, सिर्फ परहेजगार और मुत्तकी माँ बाप। माँ बाप की किस्में हैं, नादान माँ बाप हैं, जाहिल माँ बाप हैं, अनपढ़ माँ बाप हैं, गुस्से वाले, बेतरबियत, बेअदब, जितनी दूसरों की किस्में इतनी किस्में माँ बाप की भी हैं। लेकिन उसके बावजूद और मुत्तकी, परहेजगार, बाअदब वो भी माँ बाप हैं, ऐसे भी हैं। हर किस्म के माँ बाप मौजूद हैं। लेकिन जैसे भी माँ बाप हों, अल्लाह का फरमाना है कि तेरे लिए, औलाद के लिए, बच्चे के लिए, तुम्हारे लिए अल्लाह की जात जलवागर है तुम्हारे माँ बाप के अंदर। कौन सी हैसियत? रुबूबियत खुदावंद तबारक व तआला। खुदा अपनी रुबूबियत तुम्हें आंखों से दिखाना चाहता है, आंखों से देखो कि अल्लाह रब है तुम्हारा। चूंकि मुश्किल हमें सारी रुबूबियत में है। कुरान मजीद में एक आयत है, आज सुबह भी हम औजे में जो बच्चों के लिए, तलबा के लिए गुफ्तगू की, उसमें ये इस आयत की तरफ इशारा किया। और बड़ी अजीब आयत है, हिलाने वाली आयत है। चूंकि वो कहते हैं हम तो पढ़ते नहीं कुरान, ताकि पढ़ते नहीं कोई कजा हो, कुरान की कोई आयत झंझोड़ती नहीं, क्योंकि कुरान की तरफ जाते कम हैं हम, कुरान के मुतबादिल वजीफे हमने ज़्यादा निकाल लिए हैं, उनमें ज़्यादा वक्त लगता है हमारा। कुरान मजीद की एक आयत है बहुत सख्त जलजला ईजाद करने वाली, मोमिनों के अंदर जलजला ईजाद करने वाली आयत है। और ये आयत सुन के जिसके दिल में जलजला नहीं आता, दिल का कुछ करे, इलाज करे, इस दिल के लिए कुछ इंतजाम करे। क्या इंतजाम करे? खुदा की पनाह मांगे, रसूलुल्लाह की दुआ मांगे, अल्लाहुम्मा इन्नी औऊज़ु बिका मिन नफ्सिन ला तशबा व मिन क़ल्बिन ला यख्शा। ऐ खुदाया, पनाह मांगता हूँ ऐसे नफ्स से जो भरता नहीं है, सैर नहीं होता, और ऐसे दिल से जो नरम नहीं होता। ये रसूलुल्लाह की दुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह से दुआ मांगते थे कि परवरदिगार ऐसे दिल से पनाह मांगता हूं उसके शर से जो नरम नहीं होता। नरम दिल उसके अंदर जलजला ईजाद कर दिया। ये आयत 100 दफा पढ़े 100 दफा जलजला आएगा। हम डरते ना ऐसा जलजला जिसे बिल्डिंगें हिल जाती हैं। हिलने दो, कभी बिल्डिंगों को हिलने दो, कभी अपने वजूद को हिलने दो, कभी जलजला ईजाद करो अपने अंदर। ये जलजला आएगा, ये वाइब्रेशन आएगी आपके दिल के अंदर, फिर कोई दरीचे खुलेंगे दिल के, बंद रगे खुलेंगी, आने दो ये जलजला। और कुछ आयतें इसीलिए हैं कि मोमिनों के दिलों में जलजला आए, बल्कि अल्लाह ताला का फरमाना है कि क्यों बास दिल ऐसे हैं जिनके अंदर जलजला नहीं आता। अलम यअनि लिल्लज़ीन आमनु अन तख्शअ कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह। क्या वो घड़ी नहीं पहुंची कि जब मोमिनों के दिल खुदा के लिए नरम हो जाए? बस कुरान मजीद की बात, ये जो कहा है जलजले का लफ्ज कुरान ने इस्तेमाल किया है। अल्लाह ताला का फरमान है कुछ दिल ऐसे हैं, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदा, बस दिल ऐसे हैं कि जब खुदा का तन्हा अल्लाह का जिक्र किया जाए, तौहीद बयान की जाए, इश्माअज़्ज़त कुलूबुहुम, उनके दिल बेजार हो जाते हैं। ये फकत खुदा खुदा कर रहा है और किसी का नाम नहीं लेता, सिर्फ अल्लाह अल्लाह अल्लाह, खुदा खुदा खुदा। बस इस तरह से इश्मेज़ाज़ आता है उनके दिलों के अंदर, नफरत पैदा होती है उनके दिलों के अंदर। लेकिन कुछ ऐसे हैं जब उनके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाए, वजलत कुलूबुहुम, इक्शअर्रत जुलूदुहुम, उनकी जिल्दें कांपने लगती हैं, इस तरह कांपने लगती है, जलजला आ जाता है। रिवायात में अइमा अतहार के नमाज का, बंदगी का तरीका, खुसूसन हजरत सैयद साजिदीन जब खुदा की बारगाह में खड़े होते थे, इमाम बारगाह इलाही में खड़े होते थे और
سورہ حمد بارگاہ خدا میں نماز میں تلاوت فرماتے امام, اور اس آیت پر پہنچتے تھے ایاک نعبد و ایاک نستعین. اس طرح سے وجود امام لرزنے لگتا تھا جس طرح شہد کی مکھی کا چھتہ لرز رہا ہوتا ہے. اس طرح سے وجود امام لرزنے لگتا تھا معرفت کی وجہ سے. وجلت قلوبهم اکشعرت جلودهم, اس طرح سے کانپنے لگتے ہیں. یہ زلزلہ آنا چاہیے اور آتا ہے. یہ زلزلہ ایجاد کرنے والی آیتیں ہیں, ان میں سے ایک آیت یہ ہے وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. اکثر لوگ جو ایمان لائے ہیں ان کے ایمان کے اندر شرک موجود ہے, مشرکانہ ایمان لائے ہیں. یہ مشرکوں کے بارے میں نہیں ہے, کافروں کے بارے میں نہیں ہے, بت پرستوں کے بارے میں نہیں ہے, ملحدوں اور زندیقوں کے بارے میں نہیں ہے, یہ مومنوں کے بارے میں ہے. وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. اکثر لوگ جو ایمان لائے ہیں ان کے ایمان کے اندر شرک ہے موجود, مشرکانہ ایمان لائے ہیں. جب مشرکانہ ایمان لائے ہیں زلزلہ نہیں آتا ان کے وجود کے اندر. عزیزان یہ آیت جھنجھوڑتی ہے انسان کو کہ میں مومن ہوں, کہیں ایسا تو نہیں کہ میرے دل کے اندر, میرے ہی ایمان کے اندر کہیں شرک گھسا ہوا ہو. شرک کی آلودگی جب تک انسان کے دل میں موجود ہو یاد خدا ختم ہو جاتی ہے. چونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمانا ہے کہ میں نعم الشریک ہوں, میں بہترین پارٹنر ہوں, کہ اگر تم ایک کام میرے لیے کرو اور میرے علاوہ بھی کسی کے لیے کرو, دکھاوے کے لیے کرو, تو وہ جو میرا شیئر ہے وہ بھی میں اٹھا کے اپنے جو اس کو میرا تم نے پارٹنر بنایا میں وہ بھی اس کو دے دیتا ہوں. یعنی اگر تم نے 99% ایک عمل میرے لیے کیا ہے اللہ کے لیے اور 1% غیر اللہ کے لیے کیا ہے, تو خداوند تعالیٰ کا فرمان ہے کہ میں وہ 99% بھی اٹھا کے اس کو دے دوں گا جسے تم نے میرا شریک ٹھہرایا ہے. مجھے خلوص چاہیے تمہارے عمل میں, اخلاص چاہیے تمہارے عمل میں. یہ ایمان آلودہ ہو جاتا ہے شرک سے, جب آلودہ ہو جاتا ہے دل نرم نہیں ہوتے. عزیزان ایمان دل نرم ہونے چاہیے. یہ زلزلہ آنا چاہیے ہمارے وجود کے اندر ہمیں ہلانے کے لیے. خدا نے فرمایا کہ تمہیں بعض اوقات ربوبیت خدا سمجھ میں نہیں آتی. مشکل ہماری ربوبیت میں ہے, ساری مشکل ربوبیت میں ہے. اگر میں یہاں یہ کہہ دوں آج خوب آج تازہ الیکشن برپا کر کے بیٹھے ہیں آسودہ ہو کے, تھکاوٹ اتار کے اور رزلٹ سن کے اپنی کارکردگی دیکھ کے ابھی بیٹھی ہوئی ہے ساری قوم, اب تبصرے اور مختلف باتیں احساسات ہیں سب کچھ. پتہ کیا کیا ہے آپ نے؟ قرآن سے پوچھو کیا کیا ہے تم نے, کیا کیا ہے آپ نے؟ یہ پاکستانی ملت نے, ساری ملت نے مل کر یہ جو عمل کل انجام دیا ہے, کیا عمل انجام دیا ہے؟ سب نے مل کر ربوبیت خدا کا انکار کیا, عمل سے اظہار کیا ہے. سب نے مل کر وما یومن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. اکثر جو ایمان لائے ہیں ان کا ایمان مشرکانہ ہے, شرک آلود ہے, شرک ہے ان کے عمل کے اندر. مشکل ساری ربوبیت میں ہے. یعنی انسان ربوبیت میں مشرک بن جاتا ہے. اللہ کے ساتھ جو شریک ٹھہراتا ہے خالقیت میں نہیں ٹھہراتا, مالکیت میں بھی نہیں ٹھہراتا, ربوبیت میں شریک ٹھہراتا. پروردگار ماننے میں, پرورش دینے والے میں, وہاں آ کر جہاں ولی کی بات آتی ہے, جہاں پروردگار کی بات آتی ہے, جہاں رب کی بات آتی ہے, اللہ سے نکل کر دوسروں کو بھی رب مان لیتا ہے. اس لیے کہ ربوبیت پر ایمان کمزور ہے, ربوبیت پر عقیدہ کمزور ہے, ربوبیت کے بارے میں فہم کمزور ہے. شرک کو جو موقع ملتا ہے ہماری زندگیوں میں گھسنے کا, وہ ربوبیت کے بارے میں ہمارا کمزور عقیدہ ہے, ربوبیت کے بارے میں ہماری کمزور معرفت ہے, ربوبیت کے بارے میں ہماری لا تعلقی ہے, وہ اساسیت نہ ہونا ہے. اس لیے بہت سارے رب بن کر ہماری زندگی میں آ جاتے ہیں. دیکھیں بعض لوگ یہ کہتے ہیں میرے بعد میرے بچوں کا کیا بنے گا, کہتے ہیں نا, سنا ہوگا یہ جملہ, شاید آپ کے منہ سے بھی نکلا ہوگا کبھی, میں بہت پریشان ہوں میرے بعد میری اولاد کا کیا بنے گا. کیوں پریشان ہو؟
मगर तुम रब हो अपनी औलाद के, आप मौजूद हो, कमाते हो, दुकान पे जाते हो, ऑफिस जाते हो, सब कुछ करते हो, तुम समझते हो तुम पैसे कमाते हो, तुम रब हो गए हो अभी, तुम वालिद हो, लेकिन रब खुदा है। तुम चले जाओगे, रब तो मौजूद है, क्यों परेशान हो? ये बच्चा तुमने बनाया है, अल्लाह ने बनाया, रब ने बनाया है। जब रब ने बनाया तो रब तो मौजूद है, जब रब मौजूद है तुम क्यों परेशान हो? देखें अपने खटके, खौफ, मुशरिकाना खौफ है हमारा, मोमिनाना, मैं जिंदा हूं तो भी मेरा व मेरी औलाद का रब खुदा है, मैं नहीं हूंगा तो भी इनका रब खुदा है, मेरा भी रब खुदा है, इनका भी रब खुदा है। एक बच्चा यतीम हुआ और आके मेरे गले लगा, आके रोने लगा कि अब मेरा क्या होगा। कहा आगा अब मेरा क्या होगा, अब मेरा क्या बनेगा, क्या बनेगा? तू ये समझता है कि तेरे वालिद ने तुझे इतना बनाया है, जो आज उसका साया उठ गया, तू आज समझता है तू बेरब हो गया है। ठीक है, वालिद तेरा उठ गया है, रब तो नहीं उठा तेरा। तेरा वालिद किस तरह इस मकाम तक पहुंच गया? हजरत जकरिया को खुदा ने बुढ़ापे में बशारत दी औलाद की, और जकरिया में सवाल पैदा हुआ कि परवरदिगार इस वक्त बुढ़ापे में मैं बूढ़ा, मेरी बीवी बूढ़ी या ऐसा, और जब वो जवान थी उस वक्त भी बांझ थी, जवानी में जब औलाद पैदा करने की उम्र थी उसकी, उस वक्त भी बांझ थी, और अब तो बूढ़ी भी हो चुकी है, अब कैसे औलाद होगी? खुदावन ने फरमाया जकरिया क्या भूल गए हो कि तुम कुछ भी नहीं थे, लम तको शैया, ए जकरिया तुम शै भी नहीं थे, हमने तुम्हें शै बनाया, शै के बाद तुम्हें इंसान बनाया, इंसान से तुम्हें नबी बनाया, और नबूवत से तुम्हें मरियम का मुरब्बी बनाया, जकरिया बनाया। तो जो खुदा लाशय से जकरिया बना सकता है, वो जकरिया से फरजंद नहीं पैदा कर सकता, वो बूढ़े जकरिया से फरजंद नहीं पैदा कर सकता। उस वक्त जकरिया तस्लीम हुए, शुक्र बजा लाए बारगाह खुदावंद तबारक व तआला। रुबूबियत हमारी असली मुश्किल है, रुबूबियत को समझना, रुबूबियत खुदा पर कार बंद रहना। अजीजा निमन, सारी मसाइल हमारे, सारे मसाइल इसी नुक्ते के अंदर है कि हमारा रब हो जाए। कुरान मजीद में सबसे ज्यादा तौहीद, ईमान, एतकाद में सबसे ज्यादा इसरार रुबूबियत पर है कि अल्लाह को रब मानो। जब इंसान मरता है उसको कब्र में लिटाते हैं, तलकीन पढ़ाते हैं, तलकीन पढ़ा के और उसे कहते हैं कि याद दिलाओ उसको, ये पहली का दर्स अलिफ बे दीन के, ये दोबारा पढ़ाओ इसको, कब्र में लिटा के फिर पढ़ाओ इसको। उसमें क्या पढ़ाते हैं? इस्मा इफहम या फलान, कि जब मुनकर व नकीर आए तुझे पूछे मान रब्बो का, तुझसे क्या सवाल करेंगे? तेरा रब कौन है? वो नहीं पूछेंगे तेरा खालिक कौन है, तेरा मालिक कौन है, क्योंकि ये याद है इंसान को कब्र में, ये याद है कि मेरा खालिक कौन है, मेरा मालिक कौन है। वो चीज जो कब्र में लिटा के पढ़ानी है जरूरी, वो ये कि तेरा रब कौन है। रुबूबियत भूल जाती है, मन रबों का, वो पूछेंगे आकर तेरा रब कौन है। अजीज मन, ये सबक रुबूबियत का बहुत अहम सबक है। रुबूबियत दीन में बहुत बुनियादी चैप्टर है, बहुत अहम चैप्टर है रुबूबियत, उसको खोलना जरूरी है। यहां ये मजलिस काफी नहीं है, इशारा किया है सिर्फ कि क्यों खुदावंद ताला ने मां बाप का इतना अजीम मकाम जिक्र किया है, इसलिए कि अल्लाह ताला के सिफात में से व अफआल में से व खुदावंद तबारक व ताला की तौहीद में से सबसे अहम तरीन चीज जो इंसान से मरबूत है वो रुबूबियत खुदा है। और रुबूबियत को समझना इंसान के लिए जरूरी है। रुबूबियत को एक तरफ से कुरान में खुदा ने लिख दिया, अंबिया की ज़बाने मुबारक से बयान कर दिया, आइम्मा की ज़बाने मुबारक से बयान कर दिया, उलमा की ज़बानों पर रुबूबियत के जिक्र को जारी कर दिया,
लेकिन ज्यादा जरूरत थी, जिस सबक की ज्यादा अहमियत जरूरी हो उसको प्रैक्टिकल भी होता है, उसे आंखों से मुजस्सम करके भी दिखाया जाता है। इसलिए अल्लाह ने फकत आसमानी किताबों में रुबूबियत के जिक्र को काफी नहीं समझा, बल्कि अपनी रुबूबियत का जलवा किया हर इंसान के लिए। किसके ऊपर? उसके माँ बाप के ऊपर। दरअसल में हमारे माँ बाप अल्लाह की रुबूबियत का मजहर है, मजहर रुबूबियत खुदा है कि किस तरह परवरिश करता है खुदा, किस तरह परवरिश करता है तुम्हारी। माँ बाप को देखो क्या करते हैं, माँ बाप को देखो किस तरह तुम्हारा वजूद माँ बाप से बनता है, तुम माँ से और बाप से बनते हो, फिर किस तरह उसकी आगोश में रहते हो, फिर किस तरह जवान होकर और मूंछ निकलते ही तुम सबसे पहले माँ बाप को पुष्ट करते हो, सबसे पहले माँ बाप की तरफ निगाहें अजीब देखते हो। सबसे पहला फरमान इंसान किसका ठुकराता है, याद करें, अपना याद नहीं है, अपने बच्चों का देख लें, बच्चा सबसे पहले किसका फरमान ठुकराता है, माँ बाप का। सबसे पहला फरमान माँ बाप का ठुकराता है, सबसे पहला इनकार माँ बाप के सामने करता है, सबसे पहली जिद माँ बाप के सामने करता है, सबसे पहली लग्जिश माँ बाप के सामने अंजाम देता है। जिनके वजूद से बना है, एक मजलिस में मैंने आर्ज किया था चंद रोज कबल थी, रोजे मुअल्लिम शहीद मुतहरी रिजवानुल्लाह ताला अलैह की शहादत की मुनासबत से जो टीचर डे है, यौम मुअल्लिम के नाम से है, और हौजा इल्मिया में बच्चों ने इसको रोजे मुअल्लिम के नाम से बर्पा किया। वहां अर्ज किया था कि दो मकाम अल्लाह ने ऐसे बनाए हैं, एक मुअल्लिम और एक माँ। माँ और मुअल्लिम दोनों एक काम करते हैं, इसलिए दोनों बहुत अजीज हैं, बहुत अर्जमंद हैं, मुअल्लिम और माँ। माँ अजीजमंद दूध नहीं पिलाती, अपना वजूद पिलाती है तुझे, अपने वजूद से तुझे जन्म देती है, फिर अपना वजूद पिलाती है। और टीचर भी जब तुझे पढ़ाता है तो यूं नहीं कि सिर्फ आवाजें अपनी तुझे सुना रहा है, तुझे किताब पढ़ा रहा है, टीचर अपनी वजूद को निचोड़ता है और वजूद का निचोड़ निकाल कर वो तुझे तेरे सामने पेश कर देता है, वो भी तुझे अपनी हस्ती पिला रहा होता है। इसलिए खुदावंद तबारक व तआला ने इनका मकाम इतना अजीम व अर्जुमन जिक्र किया है। अब वजह समझ में आएगी कि क्यों अल्लाह ने माँ बाप का एहतराम व एहसान अपने नाम के साथ किया, अपनी बंदगी के साथ किया। وَقَضَى رَبُّكَ أَن لَا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اللہ نے حکم اٹل فیصلہ کیا ہے کہ سوائے خدا کے کسی کی بندگی مت کرو اور والدین کے ساتھ احسان کرو۔ احسان والدین، احسان ان الفاظ کی طرح ہے جو الفاظ قرآنی الہی ہیں، معانی ہندی ہیں، हिंदी मानी हमने दीन को अता किए हैं और हिंदी तफसीरें की हैं हमने। हिंदी तफसीरें यानी अपनी कल्चरल एहसान का माना। एहसान क्या है? कि किसी को कोई चीज़ खरीद के दे देना, गिफ्ट खरीद के देना, मुश्किल के वक्त किसी के काम आ जाना, इसको एहसान कहते हैं ना। अजीज मान, ये उर्दू में एहसान है, हिंदी में एहसान है, कल्चरल एहसान है। कुरानी एहसान एक भलाई का नाम नहीं है। कुरान ये नहीं कह रहा कि माँ बाप को गिफ्ट खरीद के दे दो, जोड़ा खरीद के दे दो, माँ बाप को अस्पताल ले जाओ, नर्स रख दो। बाज़ क्या कहते हैं, नहीं बड़ा माँ बाप के माशाल्लाह नेक बच्चा है, क्या नेकी की है इसने, इसने नर्स रखी हुई है वालिदैन की खिदमत के लिए, बड़ा एहसान किया इसने माँ बाप के लिए। ये नहीं है एहसान, ये हिंदी एहसान है, ये कुरानी एहसान नहीं है। क्योंकि कुरानी एहसान क्या है? कुरानी एहसान यह है कि वाहफिज लहुमा जना हज़ुल मिन रहमा, कि तेरे माँ बाप अगर तेरी जिंदगी में जिंदा है तो क्या कर, उनके कदमों के नीचे रहमत के पर बिछा। वाहफिज लहुमा जना हज़ुल मिन रहमा, जुल नरमी के, जिल्लत के, माँ बाप के सामने अकड़ मत, जिल्लत के, नरमी के पर बिछा। बहुत सारे माँ बाप जिनको आज बड़ी महंगी दवाएं
फॉरन से मंगवा के उनका इलाज बड़े महंगे अस्पतालों में करवा रहे हो। अजीज मन, इनको मेडिसिन की जरूरत नहीं है, इनको इंजेक्शन की जरूरत नहीं है, इनको डॉक्टर और नर्सों की जरूरत नहीं है, इनको फिजिशियन और सर्जन की जरूरत नहीं है, इनको सिर्फ औलाद के मोहब्बत भरी निगाहों और गुफ्तगू की जरूरत है। तेरे पैसे से क्या सरोकार उनको इस बुढ़ापे में? वो हसरत से मुंतजर हैं कि कब तू सिर्फ उनका हाल पूछने चला जाए। वहफिज लहुमा जनाहज़ुल्ल मिनर रहमा, अपनी रहमत के पर बिछा इनके कदमों के नीचे, इसलिए कि उन्होंने अपनी हस्ती तुझे पिलाई। ये मजहर रुबूबियत खुदा है, अल्लाह ने मुजस्सम रुबूबियत माँ और बाप की शक्ल में बनाकर हर इंसान के घर में अपनी जलवागाह रुबूबियत बना दी है। और फिर उसके बाद क्या फरमाया कि जब मैंने अपनी रुबूबियत के जलवे इतने दिखाए हैं, तू फिर भी मेरी रुबूबियत से मुनकिर है, तुझे अभी भी मेरी रुबूबियत नहीं पता चली, अभी भी तू नादान मुनकिर है मां बाप की रुबूबियत देखकर, मां बाप का मकाम देखकर तू अभी भी दूर है, गाफिल है। ये कल्चर जिसमें हम रह रहे हैं, बहुत कुछ इसने हमसे छीन लिया, यकीन जान ले इसने बहुत कुछ छीन लिया। इस वक्त हम अल्लामा इकबाल के बकौल के एक लुटा हुआ कारवान है, और उस लुटे हुए कारवान को लुट जाने का कोई एहसास नहीं है। अल्लामा इकबाल के ये आली अफकार व अशआर के एबाद सबा कमली वाले से जा कह यो पैगाम मेरा, कब्जे से उम्मत बेचारी के दीन भी गया दुनिया भी गई, दीन भी गया दुनिया भी गई, सब कुछ चला गया इसके कब्जे से। और सब कुछ जाने के बाद अफसोसनाक सूरत क्या है? लुट जाना ना, लुटने का एहसास करना होना। वाह नाकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास ज़िया जाता रहा। सबने लूट लिया, सबने लूट लिया हम। और वो दूसरे शायर के बकौल के उड़ा ली तोतियों ने कुमरियों ने इंदलीबों ने चमन वालों ने मिलकर लूट ली तर्ज़े फुगा मेरी, सब ने मिलकर लूटा हमें, कुमरियों ने इंदलीबों ने और कोयलों ने और सब ने, मीडिया ने, सियासतदानों ने, शोभदाबाजों ने, पेशावरों ने, हर एक ने हर नाम पर हमसे कुछ न कुछ लूट लिया। इस तहजीब ने हमसे लूट लिया, हम सब अपनी मता लुटा के बैठे हुए हैं। क्या लुटा? लूट गया, लूट गया अदब, लूट गया एहतराम, लूट गया माँ बाप का एहतराम, लूट गया। लुटा के बैठे हुए कितने माँ बाप हैं या इसी मजलिस में मौजूद होंगे जिनके दिल औलाद के रवैयों से बहुत जख्मी होंगे। कौन लूट के ले गया, कौन छीन के ले गया ये सब कुछ? ये तहजीब, ये कल्चर हमसे बहुत कुछ छीन के ले गया, लेकिन अल्लाह ताला ने एहतमाम किया बहुत ही खूबसूरत। उन खूबसूरत एहतमाम में एक अल्लाह ताला ने ये अय्याम की फुर्सत है जो मैं अता की है, अय्यामुल्लाह। आज पहली रजब है, ये तरतीब जो खुदा ने रखी है, अल्लाह ताला ने मुकर्रर फरमाई है साल के अंदर अय्याम, और इन अय्याम में मुनासिबतें और इन अय्याम के फराइज व वज़ाइफ व ज़िम्मेदारियाँ, हम इनको अक्सर रसूमात में और अक्सर ऐसे उमूर में सर्फ कर देते हैं। जो फुर्सत हमें मिलती है इलाही उसको ज़ाया करने के माहिर हैं हम। जिस तरह देखें अपनी पाकिस्तान के अंदर 60 साल ज़ाया किए, 66 साल ज़ाया किए, अपने हाथों से ज़ाया किए, खुद किया जो कुछ किया, उम्रें ज़ाया कर रहे हैं, खसारे में जा रहे हैं। और ये अय्याम की फुर्सत जो अय्यामुल्लाह है, रसूलुल्लाह को अल्लाह ताला का फरमान है फ़ज़क्किर हुम बे अय्यामिल्लाह, ऐ रसूल इनकी हिदायत के लिए ज़रूरी है कि इन्हें अय्यामुल्लाह की भी याद दिलाएं। अय्यामुल्लाह वो अय्याम हैं जिनके अंदर खुदा की हिदायत व खुदा का नूर जलवागर होता है, वो अय्यामुल्लाह। हमने अय्याम की तरतीब कुरान से नहीं जंतरी से ली है,
मिल्लत जंतर ही है, मिल्लत अहले जंतर व अहले मंतर है, और जंतर भी चूंकि उसमें जन आता है समझे जन्नत से है ना, अजीजा निमन जंतर से है, जंतर हिंदुस्तान से है, जंतर कुरान से नहीं है। हिंदू मजहब की तालीमात के दो जिस तरह हमारे हैं ना उसूल और फ्रू, उसूल दीन और फ्रू दीन, उनके हैं जंतर दीन और मंतर दीन, जंतरी और मंत्री। मंत्री भी है पाकिस्तान में ही आई, हिंदुस्तान में ही है, वहां दोनों किताबें हैं, पाकिस्तान में सिर्फ एक मुंतकिल हुई है जंतरी। हम अयाम की तरतीब जंतरी से लेते हैं, ये नास है, ये साद है, इस दिन ये करना है, इस दिन ये करना है ना अजीज मन अय्यामुल्लाह। खुदावंद तबारक व तआला ने फरमाया ऐ रसूल इनको अय्यामुल्लाह की याद दिलाओ। अय्यामुल्लाह क्या है? अय्यामुल्लाह इलाही टाइम टेबल है, शेड्यूल है टाइम का बना हुआ, जिसके अंदर इंसान की हिदायत का एक प्रोग्राम है, एक तरतीब दिया गया है कि इस तरतीब के साथ इन अय्यामुल्लाह को ये तय करें। उन अय्यामुल्लाह में तीन महीने बहुत अहमियत के हामिल हैं, रजब शाबान और रमजान। और रजब और शाबान दर हकीकत तैयारी के महीने हैं रमजान के लिए, कि असल वो अय्यामुल्लाह का कामिल मिसदाक है जिसके लिए दो माह तैयारी करनी है। रजब बहुत अहमियत का महीना है, आज ये तौफीक आपको नसीब हुई है अल्लाह ताला ने कि हम इस माह में दाखिल हुए हैं, लेकिन करेंगे कि चंद दुआएं पढ़ लेते हैं वर्द की तरह, उनको गुनगुना लेते हैं और समझते हैं रजब के अमाल बजा लाएं, क्योंकि रजब भी सवाब के लिए, शाबान भी सवाब के लिए, रमजान भी सवाब के लिए है ना। ये टाइम है तरबियती, ये वर्कशॉप है आपकी, ये कारगाह है अल्लाह की, जिस तरह हज अल्लाह की वर्कशॉप है, बुलाया जमीन को छोड़ो, घर को छोड़ो, मामूलात को छोड़ो, इधर आओ इस हरम में, वो हरम जो खुदा ने खास तरतीब से खुद बनाया, पत्थरों से बनाया और रेगिस्तान से बनाया, लेकिन आले सऊद ने उसको संगमरमर से खराब कर दिया। खुदा का बनाया हुआ हरम आले सऊद ने खराब कर दिया, इसलिए अल्लामा इकबाल ने अल्लाह ताला का फरमान फरिश्तों के नाम ये लिखा है ना, कि अल्लाह ने फरिश्तों को ये फरमान दिया कि फरिश्तों जमीन के ऊपर कुछ खराबियां हो चुकी हैं और जाकर उनको तुम ठीक करो, जाकर उठो मेरी, यहां से शुरू होता है ना अल्लाह का फरमान फरिश्तों के नाम, उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, ये एक फरमान है अल्लाह का, पूरा नहीं पढ़ता हूं डर जाएंगे आप, उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो। उसका इख्तिताम किस पर है? आखिर में जाकर एक फरमान अल्लाह ने फरिश्तों को दिया, ऐ मेरे फरिश्तों जाओ जमीन पर क्या करो कि नाखुश बेजार हूं मरमर की सिलों से, मेरे लिए मट्टी का हरम और बना दो। कि फरिश्तों ये मरमर की सिलों से मैं नाखुश और बेजार हूं, मुझे नहीं चाहिए ये हरम, नहीं चाहिए मुझे वो, मेरा हरम मट्टी का, खाकी हरम, मेरे लिए मट्टी का हरम और बना दो। क्यों? इसलिए कि मैंने सर मरमर की सिलों से इनको उठाया, पूरी दुनिया से, यूरोप को, मशरे को, मगरिब से, कोठियों से, बंगलों से, इनको महलों से, मरमर के घरों से निकाला खाक के हरम में बिठाने के लिए, ताकि इनकी पेशानियां खाक पे पड़े और खाक पे पड़े एक तरगा, एक तरबियत हो जाए, फिर ये लौट कर जाएं मरमर के घरों में रहने का सलीका सीख जाएं। लेकिन आले सऊद ने क्या किया कि एक एसी रूम से हाजी निकलता है, एसी हरम में जाकर दाखिल हो जाता है, मरमर के बंगले से जाता है, मरमर के हरम में जाकर सजदे करके आ जाता है, वो बीच में खुदा के ही याद ही नहीं आता। इसी तरह अल्लाह ने एक जमानी टाइम टेबल मुकर्रर फरमाया है इंसान की परवरिश के लिए, ये रुबूबियत खुदा का एक अमल है, यानी अमली रुबूबियत है अल्लाह की, कि खुदावंद ताला ने जमाने तरतीब दिए हैं कि इस जमाने से इंसान अमल करे, इस शेड्यूल के तहत अमल करे, जिसमें से बाकी भी सारे अय्याम अहम हैं, लेकिन रजब शाबान व रमजान बहुत अहमियत के हामिल है। सिर्फ विर्द बनाकर और चंद रसूमात में ना सारा रजब गुजार देना, रजब कुर्ब खुदा का महीना है, रजब सुलूक का महीना है, सुलूक इल्लाह का महीना है, कुर्ब इलाही का महीना, कुर्ब पैदा कर खुदा की तरफ, हिजरत कर खुदा वंतवार पता अल्लाह की तरफ,
हिजरत इलल्लाह और हिजरत कामिल रमजान में जाकर मुहक्कक होगी, तकमील होगी। वहां पर शाबान माह रसूलुल्लाह है, रमजान रजब माह विलायत है और रमजान माह खुदा शाहरुल्लाह है। रमजान में पकौड़ों से भी अलग अगर कोई बरकत लेना चाहते हो तो तैयारी रजब में करनी होगी। अगर रजब और शाबान में तैयारी कर ली तो रमजान में समोसे और पकौड़े के अलावा भी कुछ मिलेगा आपको, और अगर रजब और शाबान जाया कर दिया तो फिर रमजान में सिर्फ पकौड़े और समोसे ही मिलेंगे, बाकी कुछ भी नसीब नहीं होगा। इसलिए ये फुर्सत बहुत अहम है। ये सुलूक इलल्लाह, ये सफर इलल्लाह व हिजरत इलल्लाह है, यानी रजब है। अजीज मन, रिवायात में है कि रोजे महशर जन्नतियों के अंदर निदा दी जाएगी, ऐनल रजबियून, रजबी कहाँ है, अहले रजब कहाँ। ये मकाम ही इनका अलग होगा, मकाम ही इनका जुदा होगा। सिर्फ वो जो रूटीन होती है दुआएं वो ठीक है पढ़ी, लेकिन उनके मानी को भी समझे। खुसूसन ये हर फरीजे के बाद जो दुआ पढ़ते हैं, मैं चाहता था इस दुआ के चंद जुमले तफसीर करूं, वक्त गुजर गया छोड़ देता हूं। या मन आरजू हो लिकुल खैर व आमनो सखत हो इंदा कुल शर। इस दुआ का जरा मानी की तरफ तवज्जो फरमाएं। या मन आरजू हो लिकुल खैर, ए वो जात हर खैर के लिए जिसकी रजा और उम्मीद करता हूं। या मन आमनो सखत हो इंदा कुल शर, और हर शर और हर बुराई में उसके गजब से डरता हूं मैं, हर कदम पर तेरे गजब से डरता हूं मैं। या मयो दिल कथीर बिल कलील, ए वो जात जो छोटे से अमल की पादाश में बहुत कसीर अजर अता करने वाली जात है। या मयो ति मन साला, ए वो जात जिससे जो मांगो अता करती है, और ए वो जात जो न मांगो वो भी अता करती है। क्यों? तहन्नुनन मिन्हु व रहमा, चूंकि तू रब हन्नान है, तू रब मन्नान है, तू रब रहमान है। तहन्नुनन मिन्हु व रहमा, इसलिए नहीं कि मेरा अमल देखकर मुझे नहीं देता, अपनी हन्नानियत देखकर देता है। हन्नानियत, हन्नान कहते हैं बहुत ही नरम मेहरबान और जान निसार कर देने वाले को, माँ को हनुना कहते हैं अरबी जबान में। माँ के लिए एक लफ्ज है उम्मे हनुना, यानी मेहरबान माएं। चूंकि माँ अपने आप को बच्चे पर निछावर कर देती है, आसाइश चैन कुर्बान हस्ती हर चीज अपनी माँ बच्चे पर निछावर कर देती है। क्यों? कि माँ हनुनत खुदा का मजहर है, अल्लाह के सिफात में हन्नान है। हन्नान जब तजल्ली करता है तो उम्मे हनुना बनती है, मादर मेहरबान। तहन्नुनन मिन्हु व रहमा, तू अपने हनुनत से मुझे ये सब कुछ अता करता है। बहुत ही आला मजमून दुआ है, और सिर्फ गुनगुनाने के लिए नहीं है, गौर के लिए, फिक्र के लिए। और इस दुआ में है कि इसके जब आखिरी हिस्से में पहुंचते हैं, इमाम अलैहिस्सलाम ने इस तरह से पढ़ा था कि अपनी रीश मुबारक को बाएं हाथ से पकड़कर और दायां हाथ इस तरह हिलाया। दायां हाथ क्यों हिलाते थे? या जल, आखिर में है ना, आखिरी हिस्सा दुआ का कैसे शुरू होता है? या जल, या जल जलाल वल इकराम, या जल नामाय वल जुद, हिफ्ज करें ये दुआएं। या जल मन व तौल हर्रिम शैबती अलन्नार, अपनी दाढ़ी हाथ में पकड़ कर ये हाथ हिलाओ फरियाद की तरह, ए खुदा, ए परवरदिगार, तेरी बारगाह में बैठा हुआ हूँ, मेरे इन सफ़ेद बालों पर रहम फरमा। आप जाते हैं ना जब किसी के सामने, क्या पेश करते हैं अपनी आबरू व इज्जत, किस तरह से पेश करते हैं ये सफ़ेद बालों की खातिर? रोज़मर्रा करते हैं ना हम, बूढ़ों को ले जाते हैं, बुजुर्गों को ले जाते हैं, वो जाकर क्या पेश करते हैं, जी हम आपके दर पर आए हैं ये सफ़ेद बालों की इज्जत लेकर आए हैं कि हमारी ये बात मान लें। इसी तरह खुदा के सामने आप बैठकर अपनी ठोड़ी पकड़कर हाथ हिला के फरियादियों की तरह खुदावंद तबारक व तआला से तलब करते हैं ये सब कुछ। इस दुआ के मजामीन में तवज्जो की ज़रूरत है। रजब में रोज़ा सबसे अफजल है, रजब के चंद आमाल हैं जो बहुत अफजल आमाल हैं, और वो हैं
एक सदका सबसे अफजल अमल रजब में सदका है, सदका दे रहा है खुदावंद तबारक व तआला ने। सदका को सदका इसलिए कहते हैं क्योंकि आपके ईमान की सदाकत की गवाही होता है। जो सदका देता है अपने ईमान की सदाकत का प्रूफ फ्राहम करता है, वरना झूठ पता नहीं क्या कह रहा है। सदका देता है तो पता चलता है कि सिद्दीक है, वह अहले सदाकत है, वह सच्चा है। सदका ना दे तो यकीन नहीं आता, वो वाकई सच कह रहे हो जी, सच कह रहे हो। अब आज कहते हैं ना जी अल्लाह का दिया हुआ बहुत कुछ है, वाकई सच कह रहे हो ये अल्लाह का दिया हुआ है। हाँ सच कह रहा हूँ अल्लाह का दिया हुआ है। तो अल्लाह के इन $2 बिलियन में से $2 अल्लाह की राह में दे दो, कहते हैं ना ये नहीं दे सकता मैं, बस झूठ बोल रहे हो, ये अल्लाह का दिया हुआ नहीं, ये चुराया हुआ है तेरा। अगर सच कह रहे हो कि ये सब अल्लाह का है, वो अल्लाह की राह में पेश करो इसको। सबसे अफजल अमल माह रजब में सदका, रोजा, इबादत व बंदगी व दुआ व मुनाजात व इस्तिग़फ़ार है। कसरत से रोजे रखें माह मुबारक रजब में जो रख सकते हैं, और अल्लाह ताला तौफीक दे इंशाअल्लाह सब को। चूँकि मजलिस से तरहीम है व एक बुजुर्ग वालिद के ईसा अलैहि सलाम के लिए औलाद ने ये मजलिस मुनअक़िद की है, व मजलिस में तशरीफ़ फरमा एक बड़ी तादाद वालिदैन हैं और बाकी औलाद हैं। अज़ीज़ान चंद जुमले ज़िक्र मुसाइब के भी, ताकि इस वालिद मरहूम को व इस मोमिन को परवरदिगार आयमाए अतहार के सदके इंशाअल्लाह जवार रहमत में मकाम नसीब फरमाए। माह गुज़श्ता माह जमादी गुजरा है, जमादी उस्सानी, जमादी उस्सानी माह फातमी गुजरा है, माह सैयदा जहरा गुजरा है, अयाम फातमिया गुजरे हैं, आगाज जमादी अज़ाए फातमी हैं व इख्तिताम जमादी विलादत जनाब सैयदा है। हर जन रजब भी आयाद हैं, ईदें हैं रजब के अंदर बहुत सारी, व जमादी का इख्तिताम भी विलादत बा सआदत हज़रत सैयदा पर है। लेकिन सैयदा इस दुनिया से रंजीदा व रंजदीदा सफ़र करके गई, और शिया सब कुछ भूल सकता है, रंज फातिमा नहीं भूल सकता और नहीं भूलना चाहिए। जिस दिन रंज फातिमा भूल गए उस दिन समझो खुदा को भूल गए, उस दिन सब कुछ भूल जाएंगे, उस दिन अपने आप को भी भूल जाएंगे। रंज फातिमा को हरगिज़ नहीं भूलना। फातिमा का रंज क्या था? रंज फातिमा फ़कत एक बाग, एक प्रॉपर्टी और एक प्लाट नहीं था अजीज़ान, रंज फातिमा बहुत बड़ा रंज था, इतना बड़ा रंज था जो क़यामत तक जारी रहेगा। और वो रंज एक नहीं, कई रंज थे फातिमा जहरा के, बाबा के दुनिया से उठ जाने का रंज, एक बेटी जिनके सर से रसूलुल्लाह का साया जब उठा, इतनी बेताब थी जनाब सैयदा। ये रिवायत मैंने पहले पढ़ी है, मोमिनीन के खिदमत में अर्ज की है कि एक रोज़ रसूलुल्लाह पर जिब्रील अमीन नाजिल हुए और आकर फरमाया कि या रसूलुल्लाह आज अल्लाह का फरमाना है कि सिर्फ फातिमा जहरा के लिए नाजिल हुआ हूँ, आपके लिए पैगाम नहीं सैयदा जहरा के लिए है। रसूलुल्लाह ने पूछा क्या पैगाम है? जिब्रील अमीन ने फरमाया कि अल्लाह का फरमाना है, ऐ जिब्रील मेरे रसूल से जाकर कह दो फातिमा से पूछे आज जो मांगना है अल्लाह अता करेगा। रसूलुल्लाह ने खिताब किया जनाब सैयदा को, फरमाया ऐ बेटी आज जिब्रील आए हैं सिर्फ आपके लिए, आपकी दुआ के लिए, आपकी आरजू के लिए, जो अल्लाह से मांगना है मांग लो। जनाब सैयदा ने तीन हाजतें पेश की, तीन दुआएं मांगी कि ये अल्लाह से चाहिए। उनमें से एक दुआ ये थी कि जब तक जिंदा हूँ तलावत कुरान की तौफीक मुयसर रहे। दूसरी दुआ ये है कि जब तक जिंदा हूँ ज़ियारत रसूलुल्लाह नसीब हो। तीसरी दुआ ये मांगी जब तक जिंदा हूँ खुदा की राह में इन्फाक करती रहूँ, खर्च करती रहूँ। तवज्जो करें क्या मांगा फातिमा ज़हरा ने, कुरान मांगा, ज़ियारत रसूलुल्लाह मांगी और इन्फाक दर्रा में खुदा मांगा, और तीनों की तीनों हाजतें कबूल हो गई। बीबी जब इस दुनिया से गई आखिरी वक्त भी बीबी की जबान पर कुरान ही का वर्द था। बीमारी के हालत में जब बैठना मुश्किल था उस वक्त भी बीबी कुरान की तलावत तर्क नहीं करती थी।
आती थी घर के अंदर ख्वातीन अज़वाज नबी जनाब अस्मा बिलखुसूस आकर कभी कभी तकाजा करती थी, बीबी इस वक्त आपको तकलीफ बहुत ज्यादा है, लेकिन फरमाती कि जब कुरान पढ़ती हूँ मुझे तकलीफ का एहसास नहीं होता। और ज़ियारत रसूलुल्लाह, इस कदर बीबी को मोहब्बत थी शदीद रसूलुल्लाह से, और रसूलुल्लाह को बीबी से इतनी शदीद मोहब्बत थी जिसकी जुदाई का तसव्वुर ही जनाब ज़हरा को लर्जा देता था। और एक दिन वो आया जब ये जुदाई का लम्हा करीब हुआ, जनाब सलमान फारसी रावी हैं, नकल करते हैं कि जब रसूलुल्लाह की हालत आखिरी हालत इंतज़ार शुरू हुई, जनाब बीबी को इल्म हुआ, आई और आकर सैयद जनाब रसूलुल्लाह की सर अकदस को अपनी आगोश में लिया और रोने लगी। रसूलुल्लाह ने पूछा कि बीबी आप रो रही हैं? कहा कि आपकी हालत देखकर और मुझे ये एहसास हो रहा है कि कहीं हम में जुदाई ना हो जाए, कहीं मेरे सर से ये साया उठ ना जाए। उस वक्त रसूलुल्लाह ने फरमाया कि बेटी कान को मेरे करीब करो, और उस वक्त बिशारत दी कि मैं अनकरीब इस दुनिया से उठ जाऊंगा, लेकिन सबसे पहली दीदार आप ही का होगा। जिस पर जनाब सैयदा के चेहरे पर तबस्सुम आया और सहाबा ने पूछा कि बीबी आप रोई भी हैं और तबस्सुम भी किया। बीबी ने यह रिवायत रसूलुल्लाह से नकल फरमा दी कि मुझे ये बशारत दी है रसूलुल्लाह ने। और जब रसूलुल्लाह का साया उठ गया तो जनाब ज़हरा का काम एक ही होता था कि जब घर का काम ख़त्म हो जाता तो रंजीदा व रंजदीदा ज़हरा बाबा की कब्र पर आकर लिपट कर जार जार रोना शुरू कर देती, इतनी दुख भरी फरियादें करती कि मदीने के लोग आते अमीरुल मोमिनीन से शिकवा करते कि ज़हरा बहुत दुखिया बयान करती है, हमारी औरतों को चैन नहीं आता। अमीरुल मोमिनीन ने मदीने के लोगों का शिकवा बीबी तक पहुंचाया और फिर फरमाया बीबी अब मैं आपके लिए एक बैतुल हुज़्न बनाता हूँ, वहाँ जाकर रोया करें। ये एक रंज था, और दूसरा रंज अली की तन्हाई व अली की मजलूमियत का रंज था। सुबह शाम ज़हरा अली का चेहरा देखती और देखकर और ज़्यादा रंजीदा हो जाती और रोना शुरू कर देती, लेकिन अपने आंसू अली से छुपा लेती कि अली मुतवज्जे न होने पाए कि ज़हरा गिरिया कर रही है अली की मजलूमियत पर। और सबसे बड़ा रंज उस वक्त जनाब सैयदा को पहुँचा कि जब गई मस्जिद में अपने बाबा के सहाबियों के दरमियान अपना हक लेने के लिए तो वापस आई बिलक बिलक के रो रही थी, जारो कतार रो रही थी, सिसक सिसक के रो रही थी, फरियादी करके रो रही थी। अली अलैहिस्सलाम ने पूछा कि बीबी आपके रोने से लगता है कि आपको हक से महरूम रखा गया है? फरियाद करके फरमाते हैं ए अली, ए काश फकत मेरा हक न दिया गया होता, मुझे झुटलाया गया है, मुझे झुटलाया गया है, मुझे कहा गया गवाह लेकर आओ, आपकी बात पर एतमाद नहीं है। जिसे रसूलुल्लाह ने फरमाया बज़अतु मिन्नी, जिसे रसूलुल्लाह ने फरमाया उम्मे अबीहा, जिसे रसूलुल्लाह ने फरमाया मेरी आंखों की ठंडक है, जिसे रसूलुल्लाह ने फरमाया मेरे दिल का चैन है, उसे रसूलुल्लाह की रहमत के बाद झुटला के कहा गया था आपकी बात का एतबार नहीं, गवाह लेकर आओ। ये वो रंज था, इस रंज के साथ इस दुनिया से बीबी रुखसत हो गई। बारगाह खुदावंद तबारक व तआला ने अला लअनतुल्लाहि अला ज़ालिमीन फसयअलमुल्लज़ीन ज़लमु यमुनक़लबन यनक़लबून। अल्लाहुम्मा बिहक़ इस्मिकल अज़ीमिल अअज़म अल अअज़्ज़ल अजल्लिल अकरम या अल्लाह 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 या अल्लाह। खुदावंद बिहक़ मुहम्मद व आल मुहम्मद। اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها। خدا بندہ یہ مرحوم و مغفور انور پاشا جن کے لیے یہ مجلس برپا ہوئی ہے, خدا بندہ اس اہتمام, اس ذکر, اس کلام, اس قرآن خانی کا ثواب اس مرحوم اور اس خاندان کے مرحوم کو ایصال فرما۔ پروردگارہ شرکاء مجلس, بانیان مجلس, منتظمین مجلس کے مرحومین جو اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما۔ مرحوم پاشا صاحب اور دیگر ان خاندان کے مرحومین و حاضرین مجلس کے مرحومین, پروردگارہ ان سب کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما۔ پروردگارہ ہمارے والدین کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما۔ خداوندہ بحق محمد و آل محمد
जो हुकूक इन मरहूमीन के रह गए उनकी औलाद को ये हुकूक अदा करने की तौफीक अता फरमा, जिनके वालदैन जिंदा हैं परवरदिगारा उन्हें वालदैन की खिदमत की तौफीक अता फरमा, उनके सरों पर सिरे नूरानी वालदैन को मुस्तदाम फरमा। परवरदिगारा जो मोमिनी बे औलाद उन्हें लेकर साले औलाद नसीब फरमा, जो साहब औलाद है उनकी औलाद का शर व बलिया से महफूज फरमा, जो मकरूज हैं अपने खजाने गैबिया से कर्ज अदा फरमा, जो बेरोज़गार हैं उन्हें रिज़्क़ हलाल नसीब फरमा, जो किसी मुसीबत व मुश्किल में गिरफ्तार हैं उनके तमाम मसाइल व मुश्किलात को बरतरफ फरमा। परवरदिगारा जो मुल्तमिस दुआ उनकी दुआओं को मुस्तजाब फरमा, जो साहिब हाजात है उनके हाजात को पूरा फरमा, उम्मत इस्लामिया को जुल्म सितम से निजात अता फरमा, इन जालिमीन को जुल्म समेत निस्तो नाबूद फरमा, अमरीका और इसराइल का खात्मा फरमा, इनके मनहूस साए से इस्लामी सरजमीनों को आज़ादी अता फरमा, परवरदिगारा हिज़्बुल्लाह को कामयाबी अता फरमा, सैयद मुकावमत सैयद हसन नसरुल्लाह की हिफाजत फरमा, रहबर मुअज़्ज़म इनकलाब इस्लामी का साया दराज फरमा, इनकलाब इस्लामी को दुश्मनों के शर से महफूज फरमा, इनकलाब इस्लामी को इनकलाब इमाम ज़मान से मुत्तसिल फरमा, मुमलिकत पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, इस मुल्क को अंदरूनी बिरूनी दुश्मनों से निजात अता फरमा। परवरदिगार इस मुल्क के अंदर अमन व अमान कायम फरमा, दहशतगर्दी फ़िरका वारियत फितना व फसाद और निफाक फैलाने वालों को नीस्त व नाबूद फरमा। परवरदिगार इस ममलिकत के अंदर परचम विलायत व इमामत सरबुलंद करने की तौफीक इनायत फरमा। खुदावंद मिल्लत पाकिस्तान के अंदर इत्तेहाद व इत्तफाक अता फरमा, बेदारी व शऊर इनायत फरमा। पैरवान अमीरुल मोमिनीन नज़ादारान सैयदुश्शुहदा अकीदतमंदा ने हज़रत ज़हरा जहाँ कहीं भी हैं बिलखसूस पाकिस्तान में कराची में क्वेटा में हंगू में पारा चनार में दीगर मकाम पर परवरदिगारा उन सब के इज़्ज़त व माल व जान व नामूस की हिफाजत फरमा, मिल्लत तशय्यो के अंदर इत्तेहाद व वहदत बरकरार फरमा, इन जवानों के अंदर बेदारी व शऊर अता फरमा। खुदावंदा अपने वली हक वलीउल्लाहिल आज़म अजलल्लाहु तआला फरज शरीफ का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमा, हमें हज़रत के अवान व अंसार में से उन्हें की तौफीक अता फरमा। आप तमाम मरहूमीन के लिए मोमिनीन व मोमिनात के लिए बानियान मजलिस शुरका मजलिस मुंतज़मीन मजलिस व मरहूम पाशा साहब जिनके इसाले सवाब के लिए ये मजलिस बरपा है, बिलखसूस शहदा के लिए शहदा सानिया क्वेटा व कराची व बिलखास इमाम शहदा हज़रत इमाम खुमैनी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह के लिए सूरह फातिहा।